अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल शुएब हसन। तो प्यारे दोस्तों, आज हम आप लोगों को एक नया तरीका सिखाने वाला है जो बग़ैर ग्राइंडर के हो, यानी बग़ैर जूसर के हो। तो आप लोगों ने एक मैनी ग्राइंडर लेना है और बादाम लेना है। तो आप लोग बिल्कुल इसी तरीके से, तो मैं आप लोग को चाकू के साथ भी सिखाता हूँ कि कैसे करते हैं आप लोग, क्योंकि आजकल लोड शेडिंग का दौर है और जूसर तो काम नहीं करता। इसीलिए अगर बिजली है और जूसर है तो कोई मसला नहीं है, आप लोग जूसर यूज़ करें। लेकिन आप लोग देखें, इसी तरीके से को ग्राइंड करना है। देखिए, बिल्कुल अच्छी तरीके से। तो बिल्कुल इसी तरीके से आप लोगों ने मैंने ग्राइंडर की मदद से ग्राइंड करें बादाम को। बिल्कुल इजी होता है ये, टाइम भी इतना ज़्यादा नहीं लगता है इसमें, बहुत शॉर्टकट होता है ये। और चाकू के साथ आप लोगों ने भी काट सकते हैं, आप लोग चाकू के साथ देखें। ये बिल्कुल सिंपल तरीके है, ये दो तरीके, ये जूसर के बगैर होता है। आप लोग चेक करें, दिखा हुआ देखो, बिल्कुल टाइम नहीं लगता इसमें। बादाम को आप लोगों ने चेक करना है पहले कि कड़वी ना हो। तो चाकू के साथ भी बिल्कुल आसानी से आप बादाम को पीस सकते हैं। देखो, बिल्कुल टाइम भी इतना ज़्यादा नहीं लगता है इस मैंने ग्राइंडर की मदद से। बस आप लोग देखिए प्यारे भाई दोस्तों, ये लो, बस रेडी हो गया।